जनवरी की कड़ाकेदार सर्दी में दिन में 2 से 3 बार चाय तो हो ही जाती है, और अगर हम उस चाय में इम्यूनिटी बूस्टर मसाला डाल के बनाएं तो क्या बात है। रोज़ाना किचन में मैं पूजा आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज बनाते हैं चाय का मसाला, जो कि एक इम्यूनिटी बूस्टर भी है, जिसमें मैंने रोज़ाना यूज़ होने वाले मसाले के अलावा हर्ब्स भी यूज़ किए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे मेरे आगे आने वाली सारी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए अब बनाते हैं चाय का मसाला। चाय का मसाला बनाने के लिए मैंने लिया है 1 बड़ा चम्मच काली मिर्च, 1 बड़ा चम्मच लौंग, 5 बड़ी इलायची, 2 बड़े चम्मच छोटी इलायची, 1 बड़ा चम्मच सौंफ, 2 दालचीनी की स्टिक्स को मैंने तोड़ लिया है, सिनेमन, 1 जायफल जिसको मैंने तोड़ लिया है, थोड़ा सी मुलैठी जो गले के लिए काफ़ी अच्छी होती है, तुलसी के पत्ते और तुलसी के बीज, ये दोनों ही मैंने लिए हैं, जिनको मैंने धो के सुखा लिया है, 2 बड़े चम्मच सॉल्ट पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। सबसे पहले हम गैस ऑन करके पैन रखेंगे, पैन को गरम करेंगे और उसमें हम अपने मसाले रोस्ट करेंगे। हम अपने सारे मसाले इसमें डाल के रोस्ट करेंगे। मसाले बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें रोस्ट करने हैं। बेसिकली हमें मसालों का मॉइस्चर ख़त्म करना है, इसलिए हमें इनको रोस्ट करना पड़ेगा, ड्राई रोस्ट करना पड़ेगा, जिससे कि ये जब हम चाय मसाला बनाएं तो वो लंबे समय तक चले। क्योंकि अगर इनके अंदर मॉइस्चर रह जाता है तो मसाला जल्दी ख़राब हो सकता है। इनको लो फ्लेम पे हम रोस्ट करेंगे। अभी हमने इसमें तुलसी के पत्ते, तुलसी के बीज नहीं डाले हैं, वो हम बाद में रोस्ट करेंगे। पहले हम अपने ये वाले मसाले रोस्ट करेंगे। बस इनको लो फ्लेम पे ही हमें रोस्ट करना है, मसाले को जलने नहीं देना है। हमारे मसाले रोस्ट हो गए हैं, इनमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम गैस बंद करके इसको एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रखेंगे। सेम ही पैन में बिल्कुल लो फ्लेम में हम तुलसी लीव्स और तुलसी के सीड्स को रोस्ट करेंगे, सिर्फ 1 ही मिनट के लिए। ये बहुत जल्दी हो जाते हैं, ये जले ना, इसलिए हम इन्हें जल्दी जल्दी क्रिस्प कर लेंगे। तुलसी के पत्तों को भी मसाले के साथ प्लेट में डाल लेंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए रखेंगे। चलिए मसाले को ग्राइंड करते हैं। हमारा ग्राइंड हो गया है। अब हम इसमें अपना सॉल्ट पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और इस मसाले को अब एकदम ड्राई एयर टाइट कंटेनर में हम रखेंगे। ये मसाला हमारा 1 महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अब इससे हम अपनी मसाला चाय बनाते हैं। मसाला चाय बनाने के लिए
मैंने एक पैन में 2 कप पानी लिया है। जैसे ही पानी थोड़ा गर्म होता है, इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच चाय पत्ती। और 1.5 चम्मच मैंने चीनी डाली है। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। कुछ लोग ज़्यादा मीठी चाय पीते हैं, कुछ लोग कम मीठी चाय पीते हैं। और इसको आप अच्छे से मिला लीजिए। देखिए, चाय तो सबको ही बनानी आती है, लेकिन मसाला चाय का मसाले के कैसे यूज़ करके हमें चाय बनानी है, किस तरीके से मसाला डालना है, मैं वही आपको बता रही हूँ। मसाले को कभी भी शुरू में स्टार्टिंग में नहीं डालना चाहिए, उससे वो और ज़्यादा पक जाता है और चाय का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। मसाले को हम हमेशा लास्ट में डालेंगे ताकि उसके फ्लेवर्स, उसकी फ्रेगनेंस चाय के अंदर बहुत अच्छी आए। चाय में बॉईल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप दूध। अच्छे से इसी समय हम इसमें अपना चाय का मसाला डालेंगे। 2 कप चाय में मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच हमारा मसाला चाय का मसाला। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप हमेशा इसी टाइम पे मसाला डालिए। चाय को बॉईल होने में बॉईल आ गया है, इसको हम सिम करके थोड़ी देर और पकाएंगे। इसको थोड़ी देर पकने दीजिए। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। फ्लेम को हाई करके हम इसमें 1 बॉईल और आने देंगे। और हम इसे बंद करके कवर करके रख देंगे 2 मिनट के लिए ऐसे ही। और आफ्टर 2 मिनट्स हम अपनी चाय को सर्व करेंगे। तो लीजिए, हमारी मसाला चाय तैयार है। सर्दी और खांसी में यह चाय बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आप इस मसाले को ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। आपका फीडबैक मुझे एनकरेज करेगा नई और डिफरेंट तरीके की रेसिपी बनाने के लिए और आपके साथ शेयर करने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय एंड टेक केयर। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।